पहाड़ी इलाकों में हो रही लगातार बारिश के कारण तिगरी एवं ग्रामीण क्षेत्र के कई स्थानों का जलस्तर बढ़ा। गजरोला औद्योगिक नगरी क्षेत्र के गांव टीकोवाली, सीसोवाली, मंदिरवाली, दारानगर एवं अन्य कई गांवों का रविवार को भी जलस्तर बढ़ गया, जिसकी वजह से आसपास के ग्रामीण काफ़ी परेशान हैं। ग्रामीणों ने बताया है कि पहाड़ी इलाकों में हो रही बारिश के कारण गंगा का जलस्तर बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से उनके घरों में पानी घुस गया। वहीं खास बात तो यह है कि तिगरी में पुरोहितों की झोंपड़ियाँ जलमग्न हो गई हैं, जिसकी वजह से वे काफ़ी परेशान हैं। पुरोहितों का कहना है कि लगातार जलस्तर बढ़ने से उन्हें सबसे ज़्यादा दिक्कत और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। शनिवार को जल बढ़ा और सुबह को उन्होंने रविवार की सुबह आकर देखा तो उनकी झोंपड़ियां जलमग्न हो चुकी थी।